नमस्कार आपण समस्त को मोर ये चैनल को स्वागतम। आपण माने तो चिकन रो बहुत प्रकार रेसिपी खाइथिबे, चिली चिकन, चिकन पकोड़ा, चिकन करी, किंतु आसंतु आज आमे चिकन भजा बनैबा खाया पाई पूरा टेस्टी मध्य। आसंतु ता पाई आमे आधा केजी रो चिकन नै नेबा। चिकन को भलो भाबरे धोई सफा करि नेबा। तापर सेथिरे आधा चामच जीरा गुंड, आधा चामच धनिया गुंड, आधा चामच हळदी गुंड, गोटे चामच लंका गुंड, स्वाद अनुसार लुण, अल्प टिके कस्तूरी मेथी, गोटे चामच चिकन मसला, 2 चामच अदा रसुण पेस्ट एवं गोटे चामच लेंबू रस दे एसबू को आम भल भाव में गोलई देबा। आपण मैंने थरे निश्चित भाव में यह रेसिपी घरे बनातु, देखिए खाया पाई बहुत भल लगे। चिकन को भल भाव में गोल 15 ରୁ 20 मिनिट पर्यंत रखिदेबा। एमती रखिदेले चिकन सह मसलाटी भल भाव में मिसीज। 15 मिनिट पर गैस रे गोटे कढ़ाई बसिबा, से सोरिष तेल देबा। तेल को भल भाव में गरम होगा छाड़ीदेबा। ये देखु मु 2टी टमाटो को छोट छोट कर काटी नहीं, 2टी पियाज को मध्य काटी नहीं एवं किसी भृसंगा पत्र मध्य नहीं। एबे चलतु तेल भल भाव में गरम हो गलानी, से आम भृसंगा पत्र को पकेबा। तापर आम मैरिनेट कर रखिथिबा चिकन को पकई एमती हल्का हल्का गोलई देबा। ना यही रेसिपी रे आपण मानक मसाला कषिबार अछि ना बेसी समय लागिबार अछि। बहुत कम समय रे यही रेसिपीटी बनिजिवो। यही देखंतु चिकन केमिति पानी बाहरिलानी। चिकन रे पानी आम जमा भी देबा नहीं। यही पानी सुखिया मध्य रे ही आम चिकन भल भाव में सीझीजिवो। आम गैस रो फ्लेम को आम लो रे रखिबा। देखिबे जेते भी चिकन सीझीजिवो तापर गैस रो फ्लेम को आम मीडियम रे रखिदेबा। एडी देखंतु सब पानी मध्य भल भाव में सुखी जाइछि एवं चिकन मध्य भल भाव में सीझी जाइछि। एबे एथिरे आमे काटी रखिथिबा पियाज एवं टमाटो को पकेबा एवं लो फ्लेम रे पियाज एवं टमाटो को भाजी नेबा। मने रखिथिबे पियाज एवं टमाटो सब बेले शेष रे ही पकेइबे। एबे एथिरे गोटे चामच धला राशि पकेबा एवं एसबू को भल भाव में गोलई देबा। एबे देखंतु हमर चिकन भजा रेडी। ताको गोटे प्लेट को बाहर करि नेबा। आपण चाहिए शेष में कटा धनिया पत्र मध्य से पकई पारे। जदि आज मोर ये वीडियो आपण मानक भल लगी थाए तेरे मो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलिबेनी एवं कमेंट रे जणैबे मोर ये रेसिपी आपण मानक केमिति लागिला। थैंक यू।